एक जाट था और एक भाड था दोनों गहरे दोस्त थे जाट चला अपनी बहन के और भाड चला ससुराल रास्ते में कुवे की पाल पर दोनों बैट गए जाट बोला नगर बसीरा कर ले भाड बोला मैं तो अपनी सुस्राल जा रहा हूँ खूब खाते रहोगी सो तू ही कर जाट कुवे की पाल पर बैठ कर पानी की घंटी और चावल का दाना लेकर नगर बसेरा करने लगा और बोला नगर बसेरा जो करे सो मल धोवे पाम तादा मांडा तापसी देगी मेरी मा मा देगी मावसी देखी द्वार कवास मीठा मीठा ग्रास ब्रंदावन का वास पांच कुल्ठी छटी रास मेरा जिवरो श्री कृष्न के पास डालू पानी हो जाए घी जड से निकल जाए मेरा जी कर करा के चल पड़ा भाट की बहन ने बूरा चावल जिमा कर खूब खातिरदारी की भाट पहुचा तो सुस्राल में आग लगी पाई आग बुचाते बुचाते राख उठाते उठाते हाथ भी काला मुह भी काला और रोटी न पानी पड़ोसन आई बोली जवाई आया है उसकी भी पूँच कर लो सास बोली क्या करूँ मेरा तापड़ा भूपता चला गया पड़ोसन ने एक रोटी और छाच दी और उसने खा लिये शाम को दोनों दोस्त फिर मिले भाट बोला मेरे सुस्राल में आग लगी पाई बुचाते बुचाते हाथ भी काला मुह भी काला रोटी न पानी जाट बोला मेरी तो खुब खाते हुई मैंने कही थी ने नगर बसेरा कर ले जाट बोला आब कर ले भाट बोला अब भी ना करूँ तेरी मौसी है पता नहीं रोटी दे या न दे मेरी तो मा है दही के छूचली, चूर्मा के पेड़ी धरी पावेगी भाट ने नगर बसेरा नहीं किया जाट फिर से नगर बसेरा करने बैट कया नगर बसेरा जो करे सो मल धुवे पाव ताता मांडा तापसी देगी मेरी मा मा देगी मावसी देगी द्वार कवास मीठा मीठा ग्रास ब्रिंदावन कावास पांच कुल्थी छटी रास मेरा जिवड़ा श्री क्रिश्न के पास डालू पानी हो जाए घी जट से निकल जाए मेरा जी इतना कैकर वे चल पड़ा घर पहुँचते ही जाट की मासी ने बहुत लार जाव गिया भाट घर आया तो उसकी भैंस खो गई बाप एक लाटी धरे एक उठावे बोला सुस्राल गया था तो आग लगा दी यहां आया तो भैंस खो दी पहले भैंस खोच करला तब ही रोटी पानी मिलेगी सारा दिन हो गया ढूंते ढूंते पर भैंस नहीं मिली बाजार में फिर दोनों मिले तो जाट ने पूछा क्या खबर है भाट बोला आते ही मेरे बाप की भैंस खो गई उसे दिन भर से ढूंड रहा हूं रोटीयों का ठिकाना नहीं जाट बोला मैंने पहले ही खाता नगर बसेरा कर ले भाट बोला तेरे नगर बसेरे में इतने गुण हैं तो आप कर ले दोनों नगर बसेरा करने बैट गए नगर बसेरा जो करे सोमल धोवे पाम ताता माना तापसी देगी मेरी मा मा देगी मावसी देगी द्वार कवास मीठा मीठा ग्रास ब्रंदावन कावास पांच कुल्टी जटी रास मेरा जेवड़ा श्री क्रिश्न के पास डालू पानी हो जाए घी जट से निकल जाए मेरा जी उसने नगर बसेरा किया और तो आगे चला तो रास्ते में भैंस मिल गई वह भैंस को लेकर घर चला गया मा बोली लड़के को आते ही निकाल दिया सारा दिन हो गया भूके मरते उसको भूक लगी होगी अच्छी तरह से जिमाया उन्होंने सारी नगरी में ढिनूरा बिटवा दिया कि हर कोई कार्तिक में और पीहर सासरे में आते जाते नगर बासरा करे इसी प्रकार की अन्यवरत एवं पौरानिक कथा कहानियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करें ताकि आप भी दूसरों तक इन्हें पहुचा कर तर्म लाब प्राप्त कर सकें